हाय एंड वेलकम टू एवरीवन। आज भी मैं आप लोग को चार्ज वाटर कलर थेरेपी के बारे में बताऊंगी। आज थोड़ा बच्चों के बारे में बात कर लेते हैं। वेदर चेंज होता है तो बच्चों को कफ का इशू होता है। तो आज की जो मेरी थेरेपी है, जो कलर रेमेडी है, वो कफ के लिए जो बच्चों को हो जाती है। अक्सर जब कफ आता है तो बच्चे रात में सो नहीं पाते हैं, भूख नहीं लगती है, इरिटेटेड फील करते हैं। तो उस केस में हमें क्या करना है, कौन कौन से कलर का चार्ज्ड वाटर हमें उनको देना है। सबसे पहले कोशिश करिएगा कि आपके रूम में या अगर आपके पास स्टडी लैम्प है उसमें ब्लू कलर की लाइट आप लगाएं, बल्ब लगाएं और बच्चों के बैक साइड पे उसको थोड़ा लाइट दें उसका। इफ़ इट्स इजी हैंडेड है कि आप उसको उठा के ऐसे कर सकते हैं तो उनको थोड़ा सा उसका लाइट मिलना चाहिए। दूसरा, एक ग्रीन कलर की बॉटल लीजिए छोटी सी और एक ऑरेंज कलर की बॉटल लीजिए। दोनों में आप सेसमे ऑयल या मस्टर्ड ऑयल, जो भी गर्म तेल होते हैं, उनको इक्वल क्वांटिटी में लेके चार्ज कर लीजिए। सेम वे में जैसे हम वाटर चार्ज करते हैं सनलाइट में फॉर लाइक 2 to 4 आवर्स। बेस्ट टाइम मैंने बताया हुआ है 10 AM to 4 PM होता है। उसको चार्ज करके वो दोनों ऑयल को आप इक्वल क्वांटिटी में लेके उससे बच्चों का मसाज करिए, उनके रिब्स पे मसाज करिए, उनके बैक पे मसाज करिए और उससे उनका कफ रिलीज होगा। अब उन्हें कौन सा कलर का पानी देना है, तो एक तो ब्लू कलर का पानी देना है उनको। लाइट ब्लू है तो लाइट ब्लू, और अगर ऑरेंज कलर है और एक ऑरेंज कलर का पानी देना है। ऑरेंज कलर का पानी उनको खाना खाने के बाद देना है और ब्लू कलर का पानी उनको आप कभी भी दे सकते हैं, पूरे दिन में एक बार। अब मैंने पहले की वीडियोस में शेयर किया हुआ है, स्टिल आई वांट टू टेल यू कि क्वांटिटी ऑफ वाटर हम कैसे डिसाइड करते हैं। जो बड़े हैं वो लोग 1 आउंस लेते हैं, जो चिल्ड्रन है वो जो बड़े हैं वो 2 आउंस लेते हैं वाटर, जो बच्चे हैं वो 1 आउंस, जो किड्स हैं वो 1 टेबल स्पून और इन्फेंट्स को आप 1 टीस्पून देंगे। तो दिस इज द डोज of the charged water which you have to give as per the instructions, as per the disease। जैसे मैंने बोला कि अभी आपको ऑरेंज कलर का पानी खाना खाने के बाद देना है। सो इफ़ यू आर गिविंग इट टू समवन एल्डर तो उसको 2 आउंस दीजिएगा, और अगर किसी बच्चे को दे रहे हैं तो 1 आउंस दीजिएगा, और अगर कोई टॉडलर है तो 1 टेबल स्पून, और अगर इन्फेंट को दे रहे हैं तो 1 टीस्पून। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि कैसे हमें पानी चार्ज करना है। या तो आप उस कलर की बॉटल ले लीजिए, प्रेफरेबली ग्लास, बट अगर ग्लास की नहीं मिल रही है तो आप प्लास्टिक की भी ले सकते हैं। उसको 10 AM to 4 PM सनलाइट में रख के चार्ज कर लीजिए। कोशिश करिएगा कि चार्ज करने के लिए वो बॉटल्स आप किसी वुडन प्लैंक पे रखें, और मेजरमेंट करने के लिए आप कोई प्लास्टिक का मेजर ले, जो स्पेशली बच्चों के साथ आते ही हैं, उनके कफ सिरप्स की बॉटल्स के साथ होता ही है। तो प्रेफरेबली वो लेके उससे मेजर करके आप उनको पिलाइए, और इससे उनका कफ रिलीज होएगा, उनको कफ में आराम होगा। अगर कोई क्रॉनिक कोल्ड हो रखा है तो उस टाइम पे आपको उनको ब्लू चार्ज वाटर ट्वाइस अ डे देना है और ऑरेंज चार्ज वाटर आफ्टर मील देना है। और सेम ब्लू चार्ज्ड ऑयल एंड ऑरेंज चार्ज्ड ऑयल, ब्लू चार्ज्ड उनके फ्रंट चेस्ट पे आप रब करिएगा, और ऑरेंज चार्ज्ड ऑयल आप उन्हें बैक पे उनके रब करिएगा, और उससे उनका मसाज करिए टॉप टू बॉटम, ऐसे करके मसाज करिएगा सॉफ्ट हैंड से। तो अगर कोई क्रॉनिक कोल्ड की प्रॉब्लम है तो वो इससे ठीक हो जाएगी। तो इस तरह से हम बच्चों को, और आप बड़ों को भी कर सकते हैं, बट आजकल बच्चे बहुत जल्दी कोल्ड कफ उनको हो जा रहा है, तो मुझे लगा कि मैं कुछ बच्चों के लिए एक वीडियो बनाऊं। तो उससे आप इस तरीके से उनको देना शुरू करिए। स्टार्ट डूइंग इट। आई होप आप लोग को जल्दी रिजल्ट मिले। और अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा कफ में जैसे बलगम हो रहा है तो आप उसको उसका मसाज ज़्यादा करिए, मैं ये आपको कहूँगी। बाकी पानी आपका ऑरेंज और ब्लू ही रहेगा, चार्ज्ड वाटर, बट मसाज अच्छे से करिए उनकी, जितना ज़्यादा कर सकते हैं, स्पेशली रात के टाइम पे, क्योंकि यूजुअली अर्ली मॉर्निंग या नाइट में ब्रीदिंग इश्यूज होने लगते हैं, कफ ज़्यादा मतलब पता चलता है, बच्चे स्नोर कर रहे होते हैं या कफ कर रहे मतलब खांस रहे होते हैं, तो उस समय उनको रिलैक्स्ड करना बहुत ज़रूरी है। तो मसाज इज़ बेस्ट।
और मैं प्रेफरेबली मस्टर्ड ऑयल प्रेफर करती हूँ, मतलब मैं अपने बच्चों के लिए मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ। मैं मस्टर्ड ऑयल को कलर्ड चार्ज वाटर बॉटल्स में करके चार्ज करके रखती हूँ और फिर उससे उनका मसाज करती हूँ। तो आप लोग ट्राई करके देखिए, आई होप आप लोग को भी रिज़ल्ट मिले। और इसके अलावा मैं पहले भी बोल चुकी हूँ कि अगर आप लोग कोई स्पेसिफिक प्रॉब्लम से रिलेटेड कलर थेरेपीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट में मेंशन करिए। आई विल ट्राई टू मेक द वीडियो ऑफ दैट, जैसे कि आप लोग उसको यूज़ कर सके और उसका बेनिफिट ले सके। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, फॉलो करिए और अपने फीडबैक्स और कमेंट्स ज़रूर मेंशन करिए। थैंक यू।